नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे एचपी के लैपटॉप के बारे में। एक्चुअली ये एचपी का एक इम्पोर्टेड लैपटॉप है। काफ़ी टाइम से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन अभी इसके अंदर एक प्रॉब्लम आ रही है। ये ऑन तो हो रहा है, लेकिन इसकी जो स्क्रीन है वो एकदम वाइप आउट है, ब्लैक है। इसकी स्क्रीन में कुछ भी नहीं आ रहा। तो इसी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे, और इसके साथ ही साथ ये भी मैं आपको बता दूंगा कि एक नॉर्मल लैपटॉप जो होता है उसकी सर्विसिंग कैसे करते हैं। सो लेट अस स्टार्ट द वीडियो। शुरू करते हैं। तो इसको जैसे कि आप अभी देख सकते हैं, इसकी सारी बत्तियां जितनी भी लाइट्स एलईडीज हैं सब की सब ऑन हो रही हैं। लैपटॉप प्रॉपरली वर्क कर रहा है, लेकिन इसकी स्क्रीन पे कुछ नहीं आ रहा। तो उसको ठीक करने के लिए लैपटॉप को खोलना पड़ेगा। तो सबसे पहले ये इसका बैक साइड है। तो मैं इसकी बैटरी को निकाल लेता हूँ। 2 लॉक्स होते हैं बैटरी को निकालने के लिए। इन दोनों को साइड में प्रेस करके बैटरी जो है वो बाहर आ जाती है। सो दोस्तों, ये जो 2 साइड के लॉक्स हैं, इन दोनों को हम साइड में करके इसकी बैटरी रिमूव कर सकते हैं। ये बैटरी को मैंने रिमूव कर लिया, और इसी का जो बैक पैनल है लैपटॉप का वो भी ऐसे ही रिमूव होता है। दोनों लॉक्स को एकदम एंड पोजीशन पे लाकर और सिंपली अपने हैंड से स्लाइड करेंगे तो इसका बैक पैनल भी है जो लैपटॉप का बाहर आ जाता है। सो बेसिकली मैं बात आपको बता देता हूँ जो इसके अंदर मेन चीज़ें हैं। जैसे कि ये जो है इसकी हार्ड डिस्क है, ये इसका CPU का फ़ैन है, ये इसकी रैम्स है। ओके, सो बाकी इसके नीचे मदरबोर्ड है, और अभी भी स्टिल बहुत सारे नट्स हैं, वो सब के सब उनको खोलने पड़ेंगे। तो लेट अस ओपन दिस। खोलते हैं। तो दोस्तों, इसके बैक पैनल को कम्प्लीटली रिमूव करने से पहले मेरे को हार्ड डिस्क निकालनी पड़ेगी। सिंपली एक छोटा सा जैक था इसका, उसको रिमूव करने के बाद ये हार्ड डिस्क बाहर आ जाती है। ऐसे काफ़ी गंदी है, इसको भी हम क्लियर करेंगे, क्लीन करेंगे, साफ़ करेंगे अच्छे से। इसको प्रॉपर सर्विस करेंगे एक लैपटॉप की। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये दोनों रैम्स भी हमको रिमूव करनी पड़ेगी। ये रैम होती है लैपटॉप की छोटी सी। जो पीसी होते हैं उनकी रैम जो होती है वो काफ़ी लंबी होती है, लेकिन लैपटॉप की रैम्स होती हैं छोटी होती हैं। इसके अंदर 4 GB की रैम्स हैं। कंप्लीट 8 GB का इसके अंदर रैम का स्टॉक है। दोस्तों, अभी मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ। इसका जो CD पैनल है जहाँ पे DVD CD डलती है वो भी डायरेक्टली रिमूव हो जाता है। उसको मैंने खींच लिया बाहर। फाइनली दोस्तों, 2000 करोड़ सालों बाद ये लैपटॉप फाइनली खुल ही गया मुझसे। काफ़ी मेहनत लगी इसको खोलने में। HP वालों ने काफ़ी नट्स एंड बोल्ट्स दे रखे हैं। सो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए कितना गंदा हो रखा है ये। तो अच्छे से इसकी सर्विसिंग भी करनी पड़ेगी। ये जो है ये डिस्प्ले का जैक है। यहीं पे कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी। इसको निकाल के इसको क्लियर साफ़ करके दोबारा डालेंगे तो मे भी डिस्प्ले प्रॉपरली चल जानी चाहिए। ओके, और इससे अभी अपने थोड़े इसके पार्ट्स वगैरह साफ़ करके एक बार मैं बैटरी डाल के दोबारा से इसको चला कर देखता हूँ। इसकी रैम लगा कर इसको चला कर देखता हूँ ये वर्क कर रहा है नहीं कर रहा। अगर नहीं करेगा तो आगे डायग्नोस करेंगे। अगर ये सिंपली वर्क कर गया, इस जैक को दोबारा रिमूव करने के बाद, डालने के बाद क्लियर करके, तो फिर हम इसकी सर्विसिंग करके नॉर्मली इसको बंद कर देंगे। तो लेट अस क्लियर दिस। इसको मैं साफ़ कर लेता हूँ एक बार। ये आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा मिट्टी हो रखी है इसके अंदर। सो एक बार मैं बैटरी को लगा देता हूँ। मैंने जो इसके डिस्प्ले का जैक था उसको क्लियर करके दोबारा लगा दिया है। बैटरी में एक बार लगा देता हूँ। मैंने हार्ड डिस्क भी लगा दी है, दोनों रैम्स में मैंने लगा दी है। बहुत ही धीरे से मेरे को इस बार इसको रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं सीधा डायरेक्टली इसको दूसरी साइड कर दूँगा तो इसकी जो हार्ड डिस्क है वो गिर भी सकती है, जैक भी गिर सकता है। तो वो धीरे से मैं इसको रखूँगा उल्टा करके, और एक बार चला कर देखते हैं कि ये चल रहा है या नहीं चल रहा।
सो दोस्तों मैंने इसको ऑन कर दिया और आप देख सकते हैं जो इसकी स्क्रीन है वो प्रॉपर्ली अब वर्क कर रही है। ओके, ये विंडोज़ का साइन आ गया है, बूटअप का साइन आ रहा है, ये प्रॉपर्ली वर्क कर रहा है। तो बेसिकली इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बस एक जैक ही था। सो वापस से इसको करते हैं, चलिए बैटरी निकालते हैं दोबारा से, इसकी रैम्स वगैरह जितने इसके पुर्जे हड्डियाँ छड्डियाँ निकाल के इसको अच्छे से साफ़ करते हैं। इसकी सर्विसिंग करनी ज़रूरी है दोस्तों। जब इसको खोल ही लिया तो प्रॉपर्ली इसको साफ़ करके ही दोबारा मैं इसके सारे पार्ट्स लगाऊंगा। ओके, एक बार हार्ड डिस्क रिमूव कर लेते हैं बड़े ही धीरे से, क्योंकि इसका अगर मेन पत्ता है वो टूट गया फट गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे। फाइनली दोस्तों इसका जो CPU फ़ैन है, कूलिंग फ़ैन है, उसको हमने निकाल लिया, रिमूव कर लिया है। देख सकते हैं आप मिट्टी का पूरा भंडारा लग रखा है यहाँ पे, ऐसे लग रहा है रेगिस्तान में खेल कर आया है ये। देख सकते हैं यहाँ पे भी काफ़ी जाले वाले पर्दे छड़ते पूरे एकदम गंदा हो रखा है। इसको अच्छे से साफ़ करेंगे। नॉर्मल जो ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम्स आती हैं लैपटॉप में थोड़े टाइम बाद, वो भी इसी कारण आती हैं। सो इसको अच्छे से साफ़ करना पड़ेगा। पूरी सफाई अभियान चल रहा है यहाँ पर, झाड़ू छाड़ू लग रहे हैं, अच्छे से साफ़ तो करना पड़ेगा, अच्छे से साफ़ करना पड़ेगा इसको। इस चीज़ का भी ध्यान रखें कहीं आपके फ़ैन के ब्लेड्स हैं वो टूट भी ना जाएं। अगर वो टूट गए तो आपका फ़ैन एकदम वेस्ट हो जाएगा और ये जल्दी से मिलते भी नहीं हैं प्रॉपरली। सो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो इंटरकूलर है, और इसको अपने रेडिएटर भी बोल सकते हैं, इसका जो कनेक्शन है ये आपका जो प्रोसेसर है उसके वहाँ से स्टार्ट होता है। हीट सिंक लगा होता है। ये जो प्रोसेसर जो है आपका बहुत हीट होता है, तो इसी हीट को यहाँ से ट्रांसफ़र करता है। ये जो छोटी सी पाइप लगी है ये यहाँ से ट्रांसफ़र करती है, इसके अंदर फ्लूइड होता है, ये फ्लूइड वहाँ तक हीट को ट्रांसफ़र करेगी रेडिएटर तक। रेडिएटर में से हवा आएगी, खींचेगा फ़ैन अपना और उसको ठंडा कर देगा, और आपका जो प्रोसेसर है वो कंटिन्यूसली ठंडा होता रहता है। अगर फ़ैन आपका 1 मिनट के लिए भी बंद हो जाए तो आपका प्रोसेसर डायरेक्टली ओवर हीट होने के कारण ख़राब भी हो सकता है। सो इसीलिए ये छोटी मोटी चीज़ें हैं, ये आपको भी ध्यान में रखनी चाहिए। इसकी प्रॉपर क्लीनिंग करनी पड़ेगी। देख सकते हैं आप इसके अंदर से मिट्टी ऐसे निकल रही है जैसे रेत के टीलों में से निकाला होगा। अभी इसको देखिए, बाप रे बाप, बहुत ही ज़्यादा मिट्टी आ रखी है इसके अंदर। अच्छे से साफ़ करना पड़ेगा आपको इसको। आपने देखा होगा अक्सर आपका जो लैपटॉप है उसको अगर आप साइड से भी उठा के देखेंगे तो उसके अंदर आपको दिखेगा जो रेडिएटर होता है वो साइड पैनल में होता है, उसको आप देख सकते हैं पूरा मिट्टी से भरा होता है। और आपका जो लैपटॉप ओवर हीट करता है उसका यही मेन रीज़न होता है कि वो उसके अंदर इतनी मिट्टी आ गई होती है कि वहाँ से हवा क्रॉस नहीं हो पाती, एयर जो है प्रॉपरली मिल नहीं पाती रेडिएटर को, और आपका प्रोसेसर है वो कंटिन्यूसली गर्म ही होता रहता है, ज़्यादा ठंडा नहीं हो पाता। सो ये आपको देखना चाहिए, ध्यान में रखना चाहिए। अगर आपको थोड़ी बहुत नॉलेज है इन पार्ट्स की, आप खोल सकते हैं अपना लैपटॉप घर पे, तो आप प्लीज़ इसको क्लीन करते रहिए। लेकिन उसके लिए आपको प्रॉपर थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, आपके पास प्रॉपर टूल्स होने चाहिए खोलने के लिए, जोड़ने के लिए। अगर कुछ ख़राब भी हो जाए तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा पार्ट आप खोल रहे हैं, क्या चीज़ क्या होती है। सो इसके नीचे भी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा गंदगी है, इसको भी मैं अच्छे से प्रॉपरली ब्रश से साफ़ कर लेता हूँ। पूरा मदरबोर्ड ऐसे हो रखा है जैसे अभी अभी मिट्टी से निकाला हो। सो ये है इसका छोटा सा स्पीकर, देखिए देखने में इतना छोटा सा होता है, ये भी पूरा मिट्टी से भर रखा है। इसको भी साफ़ कर देते हैं, आवाज़ आएगी एकदम छन छन करके, तो इसको भी साफ़ कर देते हैं बाबा। वाह, एकदम नया नया निकाल देंगे सारा लैपटॉप। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, दिखा देता हूँ, मैंने पूरा लैपटॉप क्लीन कर दिया है, बीच की वीडियो मैंने कट कर दिया है, और अब मैं आपको दिखा देता हूँ एकदम छोटे मोटे ओवरव्यू। ये जो आपका स्पीकर ट्विटर है ये एकदम से साफ़ हो गया, नया नवेलन निकल आया ये एकदम। ये इसके जो साइड कॉर्नर्स हैं एकदम साफ़ हैं। ये अभी USB के इनपुट्स आपने देखे थे, सॉकेट्स पूरे गंदे थे, ये साफ़ कर दिए मैंने। तो ओवरऑल मैंने पूरा लैपटॉप जो है वो एकदम से अच्छे से साफ़ कर दिया। सर्विसिंग इसकी प्रॉपर्ली हो चुकी है।
करना अब हमको क्या है, सिंपली इसका बैक पैनल लगाना है, उसके बोल्ट्स वगैरह टाइट वाइट करने हैं और देखते हैं आगे। अभी वीडियो और भी पड़ी है, प्लीज़ इसको देखिए एंड तक। ये है इसका रेडिएटर फाइनली, इसको भी अभी लगाना है, इसकी भी फिटिंग करनी है। ये अच्छे से मैंने साफ़ कर दिया, अब इसके अंदर इतनी डस्ट वेस्ट नहीं है, ये देखने में लग रही होगी लेकिन ये डस्ट नहीं है, अच्छे से साफ़ हो गया ये। ओके, तो ये है इसका CPU कूलिंग फ़ैन, ये भी अच्छे से साफ़ हो गया, इसको भी अभी अपने प्रॉपरली फिट कर देंगे। तो दोस्तों ये मैंने दोनों को फिट कर दिया है, रेडिएटर भी फिट हो गया है और अपना CPU का फ़ैन भी फिट कर दिया है, दोनों का दोनों। और ये अपना जो छोटा सा ट्विटर स्पीकर है इसको भी अपने फिक्स कर देते हैं। और नट्स एंड बोल्ट्स कुछ मैंने लगा दिए हैं बोर्ड के ऊपर, तो बाकी के अभी लगा देते हैं। ये बैक पैनल अभी मैं लगाने जा रहा हूँ, इसके इतने सारे बोल्ट हैं, लगाते लगाते बंदा थक जाए। सो चलिए शुरू करते हैं, बोल्ट्स लगाते हैं, वापस बंद करते हैं इसको। ये इसकी हार्ड डिस्क लगा देते हैं। ये इसकी हार्ड डिस्क का छोटा सा जैक है, बड़े ध्यान से लगाना पड़ेगा आपको। मैंने पहले भी आपको 2-3 बार बता दिया कि जो जितने भी जैक्स हैं उसको काफ़ी ध्यान से लगाना पड़ेगा। अगर एक भी जैक मिसप्लेस हो गया, आपने गलती से थोड़ा जोर लगाकर उसको प्रेस कर दिया और वो टूट गया, तो आपकी सारी की सारी मशीन ख़राब हो सकती है, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं छोटी मोटी, ये दोबारा मिलती भी नहीं है। सो दोस्तों हार्ड डिस्क मैंने लगा दी है, अभी लगाते हैं इसकी रैम्स के जो भी जैक हैं दोनों के दोनों वो मैंने फिट कर दिए हैं। सो रैम को लगाने का भी एक प्रॉपर तरीका होता है। ये देखिए, मैं इसको, ये उल्टी है, इसको मैं यहाँ पे प्लेस करूँगा, अंदर को पुश करूँगा और जेंटली इसको नीचे अब पुश करना है मेरे को, और दोनों इसके साइड लॉक्स हैं अपने आप कनेक्ट हो जाएंगे। सो बाकी के जितने भी बोल्ट थे वो मैंने सारे के सारे लगा दिए हैं। ये इसका बैक पैनल फाइनली मैं इसको लगा देता हूँ, इसका कोई भी बोल्ट नहीं है, साइड के सारे बोल्ट मैंने कनेक्ट कर दिए हैं। ओके, ये मैं इसका लॉक जो है दोनों के दोनों लगा देता हूँ, बैटरी फिट कर देते हैं और चलिए इसको चला कर देखते हैं कि ये अब कैसे चल रहा है। ये लग गए लॉक और सारी लैपटॉप की सर्विस हो गई है, लेकिन मैंने अभी तक फ्रंट से स्क्रीन साफ़ नहीं की। इसको भी थोड़ा साफ़ कर देते हैं हाथ मार के, कपड़ा बाद में मार देंगे। तो फाइनली दोस्तों 3000 करोड़ साल बाद हमारा जो लैपटॉप है वो प्रॉपरली चल गया है, आप देख सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ऐसी वीडियो मैं लेकर आता रहूँगा आगे भी फ्यूचर में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।